एक लघु कविता सुना रहे हैं सबसे पहले, जो कि एक छोटी बच्ची को मजदूरी करते देखकर लिखी थी। मन द्रवित हुआ था तो भाव शब्द बनकर निकल पड़े थे। सिसकता बचपन, ये शीर्षक है इस कविता का। फूल जो मुरझा गए खिलने से पहले, फूल जो मुरझा गए खिलने से पहले, जैसे सूरज ढल गया ढलने से पहले, जैसे सूरज ढल गया उगने से पहले, छाया अंधियारा दिन ढलने से पहले, छाया अंधियारा दिन ढलने से पहले, जैसे दीपक बुझ गया जलने से पहले। समय से पहले ही इन बच्चों का बचपना चला जाता है, या कह सकते हैं कि बचपन में ही ये बच्चे बड़े हो जाते हैं। दिन यही थे पंछियों के संग उड़ते, दिन यही थे पंछियों के संग उड़ते, दौड़ते और भागकर तितली पकड़ते, हंसते गाते चांद पाने को मचलते, हंसते गाते चांद पाने को मचलते, साथियों संग खेलते लड़ते झगड़ते। खेलने कूदने की इनकी सारी उम्र बस मेहनत मजदूरी करने में ही निकल जाती है। क्या यहीं बीतेगी इनकी जिंदगानी, क्या यहीं बीतेगी इनकी जिंदगानी, यहीं खेलेगा बचपन जागेगी जवानी, यहीं खेलेगा बचपन जागेगी जवानी, क्या यहीं दम तोड़ेगा इनका बुढ़ापा, क्या यहीं दम तोड़ेगा इनका बुढ़ापा, यहीं पर ख़त्म होगी इनकी ये कहानी, यहीं पर ख़त्म होगी इनकी ये कहानी। एक रचना और प्रस्तुत कर रहे हैं। आजकल हर ओर राम जन्मभूमि की धूम मची है, तो एक रचना हमारे उन्हीं आराध्य भगवान राम के ऊपर है। सीता माता की तरह प्रभु राम ने भी बहुत वेदना सही थी। वो तो सीता माता तो रो लेती थी, आंसू बहा लेती थी, लेकिन हमारे प्रभु तो मर्यादा पुरुषोत्तम थे। वो तो न आंसू बहा सकते थे किसी के समक्ष, न ही अपना मनोद्वंद किसी से कह सकते थे। मेरे प्रभु श्री राम के अंतर मन के विषाद और आत्मिक पीड़ा को एहसास कराने के लिए ये कविता प्रस्तुत कर रही हूँ, सुनिएगा। चलो फिर कहते सुनते हैं कहानी एक तपस्वी की, चलो फिर कहते सुनते हैं कहानी एक तपस्वी की, मही की त्रास हरने को जो आया उस यशस्वी की, मही की त्रास हरने को जो आया उस यशस्वी की। अद्भुत सा था सम्मोहन, अद्भुत सा था सम्मोहन, अलौकिक थी वो सुंदरता, अलौकिक थी वो सुंदरता, छवि थी कितनी मनमोहक धनुर्धर उस मनस्वी की। जो है आराध्य हम सबके, जो ईश्वर रूप इस जग के, जो है आराध्य हम सबके, जो ईश्वर रूप इस जग के, मानवता का पाठ पढ़ाने आए भू पर नर तन धर के। सभी करुणा सभी सुख दुख की अनुभूति वो करते हैं, विधि के लेखे को भी वो सहज चरितार्थ करते हैं, विधि के लेखे को भी वो सहज चरितार्थ करते हैं। राजमहल के राजकुंवर वो पिता का वचन निभाते हैं, वनोवास अपनाया हंसकर राज सिंहासन ठुकराते हैं, वनोवास अपनाया हंसकर राज सिंहासन ठुकराते हैं। बिछड़ी मातु पिता भी बिछड़े, बिछड़ी मातु पिता भी बिछड़े, और भरत संभ्राता अंतिम कर न सके दर्शन भी राघव पूज्य पिता का। सुकोमल तन बदन वाले वो वन के कष्ट पाते हैं, सुकोमल तन बदन वाले वो वन के कष्ट पाते हैं, तदपि रघुबीर निर्विकारी प्रफुल्लित दिन बिताते हैं। नियत के लेख का नर रूप हरि को मान रखना था, नियत के लेख का हर रूप
हरि को मान रखना था, वो आए जिस प्रयोजन से उसे भी सिद्ध करना था। वो आए जिस प्रयोजन से उसे भी सिद्ध करना था। हरि छल से गई वामा, हरि छल से गई वामा, विरह की वेदना भारी। दृग झरते वन वन फिरते, दृग झरते वन वन फिरते, त्रिकालज्ञ ढूंढे निज नारी। मिली सिया लंका में जब रावण कुल का नाश हुआ, मिली सिया लंका में जब रावण कुल का नाश हुआ, रघुपति का भू पर आने का सभी प्रयोजन सिद्ध हुआ। रघुपति का भू पर आने का सभी प्रयोजन सिद्ध हुआ। प्रिय पत्नी की अग्नि परीक्षा लेनी अति दुखकारी थी। प्रिय पत्नी की अग्नि परीक्षा लेनी अति दुखकारी थी। ली राघव ने राजवधू थी, तदपि एक वो नारी थी। ली राघव ने राजवधू थी, तदपि एक वो नारी थी। तदनंतर राजा बने राम, सीता संग किंचित सुख पाए। खेली निर्मम सा खेल विधि, बादल फिर से दुख के छाए। खेली निर्मम सा खेल विधि, बादल फिर से दुख के छाए। लगा लांछन पर पत्नी पर, राक्षस के घर से ले आए। लगा लांछन पत्नी पर, राक्षस के घर से ले आए। अग्नि परीक्षा लेकर भी वो उसको बचा नहीं पाए। असह वेदना थी पति को, असह वेदना थी पति को, अंतर्द्वंद में थे राजन। असह वेदना थी पति को, अंतर्द्वंद में थे राजन। कुछ मार्ग नहीं था सूझ रहा, बेबस मर्यादा पुरुषोत्तम। कुछ मार्ग नहीं था सूझ रहा, बेबस मर्यादा पुरुषोत्तम। पति की दशा देख सिय ने एक वज्र समान सुझाई राह। पति की दशा देख सिय ने एक वज्र समान सुझाई राह। उस राह में त्याग प्रेयसी का, उस राह में त्याग प्रेयसी का, दोषी होने का दुख अथाह। राजा राम से हुए पराजित, वो प्रियतम सीतापति राम। राजा राम से हुए पराजित, वो प्रियतम सीतापति राम। त्याग किया उस प्राण प्रिया का, तन मन में थी जो विराजमान। त्याग किया उस प्राण प्रिया का, तन मन में थी जो विराजमान। वैदेही को त्याग दुखी, प्रभु मन ही मन रोते हैं। राजसी जीवन त्याग के, घास बिछौने पर सोते हैं। राजसी जीवन त्याग के, घास बिछौने पर सोते हैं। बिता दिया जीवन एकाकी, कंद मूल फल खाते हैं। बिता दिया जीवन एकाकी, कंद मूल फल खाते हैं। पत्नी त्याग के दोषी मन को, असुवन से वो धोते हैं। वो थे मर्यादा पुरुषोत्तम, वो थे मर्यादा पुरुषोत्तम, महान राजा भी तेजस्वी। वो थे मर्यादा पुरुषोत्तम, महान राजा भी तेजस्वी। पर जीवन त्यागमयी इतना, महल में भी थे वो सन्यासी। महल में भी थे सन्यासी। जय सिया राम। धन्यवाद। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।